जब सब्जियों में स्वाद आना बंद हो जाए तो एक मसाला है जिसे किचन किंग मसाला बोलते हैं। आप उसे घर पर भी बना सकते हैं। यूं तो मार्केट में बहुत सारे ब्रांड का किचन किंग मसाला अवेलेबल है, लेकिन अगर आप होममेड कुजिन हैं तो इसको एक बार जरूर ट्राई करें। सभी मसालों को हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लें और ठंडा जरूर करें। उसी के बाद उसे ग्राइंड करें और ये मसाला आप 6 महीने तक आराम से स्टोर करके यूज कर सकते हैं। मसालों की क्वांटिटी मैंने कैप्शन में मेंशन कर दी है, वहां से चेक कर लीजिएगा। क्वांटिटी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए चलेगा और 1-2 मसाला भी आप कोई स्किप कर सकते हैं। तो ट्राई जरूर करें और मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। बाय बाय।